ए बच्चे लोग जग जाओ। जगना नहीं है क्या? बच्चा नंबर 1, बच्चा नंबर 2, वेकअप। अरे 5 बज गए। सुप्रभात, केम छो? मजा में छो? जोहार झारखंड। बोलो जोहार। केमन आछो भालो? कैसा है रे तू लोग? बढ़िया है ना? बोलो बेटा। देखो दोस्त, मैडी अभी सो रहा है। हाफी ले रहा है, मैडी भी हाफी ले रहा है। मैडी का नींद टूट गया सुबह सुबह। मैडी चाय पिया बेटा? चाय पिया? चाय मैडी चाय पिया बेटा? मैडी के पापा ने मुझे डरा डरा के बोला 10 बज गया। ये देखो मैडी, क्या हुआ? किस बात का नौटंकी बेटा? और मेरी आशा है कि नौजवान हो या महिलाएं हो, ये देखिए, गौर से देखिए इस चुड़ैल को, गौर से देखिए इस चुड़ैल को, गौर से देखिए इस चुड़ैल को। इसने बच्चे को परेशान कर रखा है। आपने अभी इंदिरा गांधी का देखो। भाषण सुना। इस शैतान बच्चा को देखो, देखो इस धरती भाषण पे। के ठीक 20 देखो, घंटे बाद इंदिरा भगवान ने गांधी इसे को भेजा है गोलियां मुझे तंग करने के लिए। देखो, और वो हमेशा के लिए चली देखो। गई। क्या बेटा? क्या हुआ? अरे ले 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 ले। ये देखो मैडी कहाँ सो गया ले। 38 पिस्तौल निकाली और 3 अरे हमको क्यों मार ले हो लो।